या फिर तुम्हें किसी ने तो देखा? हाँ। फिक्र हो रही है? नहीं, फिक्र की कोई बात नहीं है नेथन। तुम आराम से खरगोश की तरह घास फूस खा लो, उसके बाद में आराम से बात करते हैं। गाइस, मुझे ये उनके लैपटॉप से मिला है। लगता है डील के पेपर्स तैयार हो चुके हैं और ये अपना अकाउंट भी लिंक कर चुके हैं। पर बेच क्या रहे हैं? वो हम अब भी नहीं जानते। हम कहीं टाइम वेस्ट तो नहीं कर रहे? ग्रेग को फोन आ रहा है। यस, ग्रेग फोन स्पीकर पे है। हम पहुंच गए। अर्नोल्ड और मैं साथ बैठे हैं। मंजिल तक पहुंच गए इतनी जल्दी? बहुत ही कम टाइम में। वहाँ पर उड़कर गए हो क्या? ज्यादा मत लगाओ यार, कल मैं कुछ ज्यादा ही चमक रहा था। तुम्हारी किस्मत अच्छी थी जो हम कल आ गए। तुम्हारे दोस्तों की परख पर मुझे भरोसा नहीं होता। नहीं होता तो मत करो। पर सच यही है कि कल जो आए थे वो मेरे दोस्त नहीं थे। वैसे ये मत भूलो कि कल हमने अनाथ बच्चों के लिए बहुत सारी चैरिटी की है। रईसी के लिबास में लदे गधों को एक साथ ले आओ तो वो हमेशा एक दूसरे को हराने में लगे रहेंगे, क्योंकि उन बेवकूफों में इतनी ईगो जो भरी रहती है।